इससे पहले कि हम आगे बढ़े, हाँ। मैं यार देखो, हर चीज का शुभारंभ जो है वो भगवान का नाम लेके होता है ना। भाई आशीर्वाद ले ले अदनान का। रुको रुको, एक और है। ये ना होता तो तुम्हारा क्या होता? गलत बंदों की फोटो दिखा रहे हो। उसकी दिखा रही थी ना, सिद्दीकी की। भाई एचडी फोटोज लेके आया, नॉर्मल भी लेके नहीं आया। 4K फोटोज लेके आया। चाहिए। कैसा लगता है तुम्हें? तुम सबने वीडियो बनाई है उसपे। तू तो रोस्ट करता नहीं है, तूने भी बनाई है। मैं बताऊं, थगेश में न्योन मैन और न्यूज बॉय में एक बहुत सिमिलैरिटी है। हाँ। पूछो क्या है? तीनों का करियर टिकटॉक और यूट्यूब ने बनाया। और क्या है? दूसरी एक और सिमिलैरिटी है, मैं बताता हूँ। देखो, थगेश, न्योन मैन, न्यूज बॉय, हाँ। तीनों न्यूज देते हैं, हाँ। है ना। बस तुम साउंड इफेक्ट लगा देते हो तो पता चल जाता है यहाँ हंसना है। आज तक के सबसे वेल प्रिपेयर्ड गेस्ट लग रहे हैं मेरे को ये दोनों।